से आए हुए दूर दूर से हमारे डिस्ट्रीब्यूटर, लीडर्स, स्पेशल गेस्ट सभी का मैं इस्तकबाल करता हूं, दिल से स्वागत करता हूं इस रेड कारपेट प्रोग्राम में। हरित संजीवनी टीम आपके लिए निरंतर पूरे हिंदुस्तान में ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रही है। उसी तारतम्य में आपके सामने एक नया प्रोडक्ट, गुरुदेव के बहुत ज्यादा आग्रह करने पे, बहुत ज्यादा पीछे पड़ने में, बोलने में अतिशयोक्ति नहीं होगी, वो चाहते थे कि हिंदुस्तान के घरों घरों में अगर बिजनेस को बढ़ाना है तो कुछ ऐसा एक प्रोडक्ट चाहिए जो कि लोग हार्डली उससे रिलेट हो। हम लोगों ने उसके ऊपर काफी रिसर्च किया, तो रिसर्च करने के बाद गुरुदेव ने सजेशन दिया कि घर की लेडीजें घर में काम करने के बाद जो थोड़ा सा वक्त भी रहता है उनके पास, वो गार्डनिंग में अपना समय देती है, बाग बगीचे में फूलों को समय देती है, पेड़ों को समय देती है। तो उनके लिए कुछ ऐसा प्रोडक्ट आप बनाओ जो कि उनका पॉकेट अलाउ करे, माने घर की लेडीजों का पॉकेट अलाउ करे, ऐसा कुछ प्रोडक्ट आप लोग डिजाइन करो। उसके ऊपर निरंतर काम चलता गया, रिसर्च होता गया। तो सभी के लिए हम लोगों ने रिसर्च करके एक शानदार प्रोडक्ट लॉन्च किया, जिसको आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, जिसका नाम है गार्डन गोल्ड। ये गार्डन गोल्ड जो प्रोडक्ट है, वी आर स्पेशली डिजाइन फॉर लेडीज, क्योंकि लेडीजें सबसे ज्यादा घरों में फूल और सब्जियां उगाती हैं, किचन गार्डन में लगाती हैं। उनके लिए मार्केट में ऐसा कोई भी खाद उपलब्ध नहीं था जो कि वो अपने फूल गमलों में डाल सके, इंडोर में डाल सके, इंडोर प्लांट्स में डाल सके। इसलिए हमने ऐसा एक प्रोडक्ट लॉन्च किया। ये संपूर्ण रूप से खाद है। आपके सामने आया है गार्डन गोल्ड। गार्डन गोल्ड हमारे गुरुदेव श्रद्धेय बीसी छाबड़ा जी की वजह से आज आरसीएम के अंदर है। इसका सबसे बड़ा श्रेय जो गुरुदेव बीसी छाबड़ा जी को जाता है। एक बार जोरदार ताली आपके। इनकी वजह से हमारे अंदर प्रेरणा आई, इसके पीछे रिसर्च हुआ और एक शानदार प्रोडक्ट बनके तैयार हुआ। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये गार्डन गोल्ड आधा किलो की पैकेट में है और इसकी कीमत बताता हूं, लेकिन इसकी कीमत के हिसाब से पूरे हिंदुस्तान में ऑर्गेनिक मार्केट में इस तरीके का जैविक खाद अभी भी आपके गमलों के लिए मार्केट में नहीं आया है। सिर्फ और सिर्फ आरसीएम के पास में है। इसको कहां कहां उपयोग किया जा सकता है और कैसे कैसे उपयोग किया जा सकता है, आप देखिए। इसको आप अपने घर के गमलों में लगा सकते हैं। इसको आप गोभी, लौकी, धनिया पत्ती, छत पर सब्जियां उगाए, ताजी हरी सब्जियां, फल, मटर। आप देख रहे हैं गमलों में मटर का उत्पादन, 100% जहर मुक्त खेती। आपके बच्चे, आपके घर के लोग, आपके घर की सदस्य, ये सारे लोग जो मार्केट से सब्जियां खरीद के लाते हैं, आपको जानकारी नहीं होगी। किसी वक्त आप मेरी ट्रेनिंग में बैठिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग दिन भर में कितना जहर खा रहे हैं। इन जहर की वजह से कितना बड़ा नुकसान हमारे शरीर के अंदर हो रहा है।
आपके बालों का झड़ना, समय के पहले बालों का पकना, उम्र के पहले बूढ़ा दिखना, जोड़ों में दर्द, हड्डियों में दर्द, नाना प्रकार की बीमारियां, कैंसर, डायबिटीज, अल्जाइमर, इस तरीके की जो बड़ी बीमारियां हैं, उसकी वजह है पेस्टिसाइड, उसकी वजह है जहर, जो हम लोग रोज सब्जियों के द्वारा अपने शरीर के अंदर डाल रहे हैं। हेलो, इनसे अगर आप छुटकारा लेना चाहते हो, इनसे अगर आप दूर जाना चाहते हो, तो आपको आपके घर में, किचन गार्डन में, आपको आपके घर के गमलों में सब्जियां और फूल उगाने पड़ेंगे। और बहुत आसान है, इसको उपयोग करने का तरीका वो भी मैं बताता हूं। और आज की डेट में जो सबसे ज्यादा WHO का रिपोर्ट है, सबसे ज्यादा लेडीज का जो प्रॉब्लम है, बोलने में मेरे को अतिशयोक्ति नहीं है, मेंसेस प्रॉब्लम, लेडीज की महामारी की दिक्कत, उसकी भी सबसे बड़ी वजह है ये पेस्टिसाइड, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। ये सारी की सारी आप चीजों को प्राकृतिक रूप से दूर कर सकते हैं, उसमें सहायक होगा ये आपका गार्डन गोल्ड। हेलो, गोभी, पालक, पुदीना, धनिया, हरी मिर्च, टमाटर, नाना प्रकार की इस तरीके की बहुत सारी जो सब्जियां हैं, फल है। आप अपने घर में अगर शांति चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है, एक गमले के अंदर सिर्फ एक आप तुलसी का पौधा लगा दीजिए। हकीकत, मजाक नहीं कर रहा हूं। प्रैक्टिकल किया हुआ है। अगर पति पत्नी में क्लेश हो रहा है, अगर परिवार में लड़ाई हो रही है, तो हिंदू मान्यता के हिसाब से आप अपने घर में तुलसी का पौधा लगा के उस तुलसी की सेवा करना शुरू कर दीजिए, आपके घर का माहौल सुधर जाएगा। उस तुलसी के पौधे को भी हरा भरा करने के लिए हम RCM गार्डन गोल्ड आपका साथ देगा। टमाटर, घरों में तुलसी का पौधा दक्षिण भाग में लगाया जाता है। इसका एक साइंटिफिक रीजन है, समय नहीं है, किसी पर ट्रेनिंग प्रोग्राम में होगा तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगर आप इसको लगाते हैं तो हकीकत में इसका रिजल्ट और इसका फायदा आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिलेगा। दक्षिण भाग में नहीं लगाना चाहिए। मैंने ये देखा कि कितने ऐसे लोग यहाँ पर बैठे हैं जो वाकई में इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं। क्या होता है कि ट्रेनिंग के बीच बीच में कुछ ऐसी बातें करनी चाहिए जिससे आपका ध्यान पता चल पाए कि वाकई में आप वहां पर हो या नहीं। तो मेरे को बहुत खुशी है कि कमलेश्वर जी जो है यहाँ पर जागे बैठे हुए हैं। तो बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी, बहुत सारी चीजें जो है आपको गार्डन गोल्ड शानदार आपके घरों में गमले, फूल, पौधे आप घर में लगा सकते हैं। आप टेरिस गार्डन में देखिए नाना प्रकार की चीजों को उपयोग करके जो घर की वेस्टेज है, वो वेस्टेज को उपयोग करके भी आप गार्डन लगा सकते हैं। आप टेरिस गार्डन में हल्के हल्के गमले लाके भी उपयोग कर सकते हैं। जो देखिए टायर
गाड़ियों के टायर जो खराब हो जाते हैं उसको कलरफुल बना के भी आप अपने घरों में इस तरीके का शानदार माहौल तैयार कर सकते हैं। बम्बू प्लांट आप अपने ऑफिस के टेबल टॉप पे लगा सकते हैं। पॉजिटिव एनर्जी आपके ऑफिस में आएगी। वास्तु प्लांट के साथ ही फ्लावर, घर में लौकी, गिलकी, तुरई आप लगा सकते हैं। डेकोरेशन प्लांट लगा सकते हैं। इस तरीके के शानदार आप घर में लेमन ग्रास लगा सकते हैं। और भी बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट हैं। आपके घर का फ्रेश एयर, घर का जो हवा है, एटमॉस्फेयर है, उसको बदलने के लिए आप घरों में अच्छी पौधे लगा सकते हैं। ये सारी चीजें आपका मनी प्लांट, इंडोर प्लांट्स हो गए। मनी प्लांट जो कम लाइट में भी होता है वो सब आप लगा सकते हैं। बहुत सारी इसके नाना प्रकार के पौधे आपको सहायक होंगे। इसको देने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। इसको देने का तरीका बहुत ही आसान है। जो भी गमला आप घर में लगाते हैं उस गमले में से लगभग 1/4, 1/4 मिट्टी को बाहर निकालिए। क्योंकि गमले में निरंतर पानी डालने से गमले की मिट्टी हार्ड हो जाती है, स्टिफ हो जाती है। तो उसको आधी 1/4 मतलब 1/4 मिट्टी को बाहर निकाल के उसमें लगभग एक गमले में, छोटा गमला है तो 50 ग्राम और अगर बड़ा गमला है तो 100 ग्राम गार्डन गोल्ड को आप उसमें मिला दीजिए। अच्छे तरीके से मिट्टी को मिक्स करिए। मिक्स करने के बाद आप वापस उस मिट्टी को आप गमले में डाल के थोड़ा सा हाथ से दबा दीजिए और पानी चला दीजिए। और 1.5 से 2 महीने बाद फिर आप एक बार इसी प्रोसेस को दोहराइए। एक पैकेट आपका लगभग एक गमले में 8 से 10 महीने तक चलेगा। हेलो। और गमले के अंदर उस पौधे को जितना भी न्यूट्रिशन, जितना भी खाना, जितना भी पोषक तत्व की आवश्यकता होगी, ये गार्डन गोल्ड इसमें पूर्ति करेगा। ये गार्डन गोल्ड की वजह से लोग अपने रूफटॉप के ऊपर, छत के ऊपर लगभग 1 महीने में, आप विश्वास नहीं करेंगे, इसका जीता जागता उदाहरण आपके उदयपुर, जोधपुर, राजस्थान में, जयपुर आप चले जाइए, आपको रूफटॉप के ऊपर खेती दिखेगी। ये गार्डन गोल्ड आपको ये रूफटॉप मतलब छत के ऊपर खेती करने के लिए आपको प्रेरित करता है। इसकी कीमत जानना चाहेंगे? इसकी कीमत एक पैकेट की महिलाओं के जेब को देखते हुए हम लोगों ने लॉन्च करा है मात्र 120 रुपए। हेलो, मात्र 120 रुपए इसकी कीमत है। हर घर में आप पहुंच बना सकते हैं, क्योंकि किसी भी घर में जाके अगर आप 120 रुपए एमआरपी की चीज अगर आप देंगे तो गारंटी बता रहा हूं कोई भी मना नहीं करेगा। करेगा क्या? कोई भी मना नहीं करेगा 120 रुपए अपने घर के बगीचे को हरा भरा करने के लिए। लेकिन आरसीएम वालों का अलग रेट होता है। आरसीएम वालों के लिए ये डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस इसकी रखी गई है 100 रुपीज। हेलो, मात्र 100 रुपए। लेकिन आपको इसको 120 में ही बेचना है, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में
इस कीमत का 120 रुपए कीमत का जैविक खाद उपलब्ध नहीं है इस रेटिंग का। और आपको इसमें बिजनेस वॉल्यूम भी चाहिए रहता है। इसका बिजनेस वॉल्यूम जानना चाहते हैं? इसका बिजनेस वॉल्यूम है 75%। 75% इसमें बिजनेस वॉल्यूम है। एक प्रोडक्ट में 75 बिजनेस वॉल्यूम। अब आप डिजाइन कर लीजिए कि आपके कितने मिलने वाले हैं और कितने घरों में आप पहुंच सकते हैं। देखिए, एक प्रोडक्ट ऐसा है कि अगर उस घर के अंदर आप घुसे एक प्रोडक्ट लेके, तो साथ ही साथ आपके 180 प्रोडक्ट भी उस घर के अंदर चले जाएंगे। आपके सेलिंग स्किल को, आपके बेचने की स्किल को बढ़ाने के लिए हम लोगों ने इसको डिजाइन किया है। बहुत जिद्दी आदमी होता है, एक बहुत जिद्दी आदमी होता है, उसने कसम खा के बैठा है कि मैं आपके प्रोडक्ट को नहीं खरीदूंगा। आप तेल, आप दवाइयां, आप अच्छी अच्छी चीजें, कपड़ा, सारी चीजें लेके वहां पहुंच चुके हैं और उसने मना कर दिया। लेकिन एक प्रोडक्ट ऐसा है जिसको वो मना नहीं कर सकता, वो है उसके गमले में उपयोग होने वाला गार्डन गोल्ड। आपने कितनी तैयारी करी है नहीं करी मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं आपको जानकारी दूं कि ऐसे बहुत सारी पिनें हैं जो पिछले महीने सिर्फ और सिर्फ गार्डन गोल्ड की वजह से बदली है। हेलो, एमराल्ड लेवल तक गार्डन गोल्ड से बदला है। एक बार जोरदार ताली बजा दीजिए उन लोगों के लिए। 8-8, 10-10 हजार, 15-15, 20-20 हजार पीस एडवांस में उन लोगों ने लिया और पूरे जिलों में उनकी टीम और वो मिलके काम कर रहे हैं। बंगाल, आसाम, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, अब आपकी बारी। हेलो, आप हो ना? अपनी पिने बदलना चाहते हो तो उसके लिए हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं वो हम आपको बता देते हैं। हमारी पूरी हरित संजीवनी टीम ट्रेनिंग को लेके काम कर रही है और आपको ज्यादा से ज्यादा जानकारी हासिल हो इसके लिए हम लोग फुल डे ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। आप हमारे कंपनी से कांटेक्ट करिए, आप अपने अपलाइन को संपर्क करिए। अगर आपको ट्रेनिंग की आवश्यकता है तो हमारी पूरी टीम आपके लिए काम करेगी और आपकी पिने, आपकी नई तैयारी करने के लिए हम आपके साथ तत्पर हैं। हेलो, ऐसे भी बहुत सारे लोग आज यहाँ पर बैठे हैं जो कि निरंतर हरित संजीवनी की वजह से अपनी पिनों को मेंटेन कर रहे हैं। एक बैठे हुए हैं यहाँ पर सुनील कास्कर जी, एक बार खड़े हो जाइए अपनी जगह में, इनको जोरदार ताली बजाइए इनके लिए। बहुत ही जबरदस्त हरित संजीवनी को लेके काम कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग ऐसे जो इस हरित संजीवनी की ताकत को समझ लिए हैं। आज हिंदुस्तान का लगभग 80% आबादी
खेती करता है और ये खेती का प्रोडक्ट आपके पास है, आरसीएम के पास है। हेलो, तो मैं चाहता हूं कि आप दिन दूनी रात चौगनी तरक्की करें, आप आगे बढ़ते चले जाएं, आपके हर महीने पिने चेंज हो, आपके टीम में, आपके ग्रुप में सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में अगर पिन चेंज हो तो वो आप लोगों के ग्रुप में हो। इसी के साथ मैं अपना वक्तव्य यही खत्म करता हूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, गुरुदेव का बहुत बहुत धन्यवाद, आरसीएम का बहुत बहुत धन्यवाद, हमारी संजीवनी की टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। थैंक यू। जागी है मन में नई उम्मीद हमारे जीवन में, कामयाबी को पाने